Hey guys, it's Deepa. Welcome back to my channel. I'm back with another video. I hope you all are guys doing well. So if you're new here, please hit the subscribe button, and if you're already a subscriber, thank you for coming back and showing me so much of love. So today's video is gonna be very useful for all the girls. और ऐसी वीडियो मैंने एक पहले ही बना रखी है अपने चैनल में रिलेटेड टू हेयर. सो आज यही होने वाला है कि हम विदाउट हीटिंग अपने बाल क्रिम्स कैसे कर सकते हैं. मैंने अपने एक वीडियो में ऑलरेडी बता रहा है कि हम कर्ल्स कैसे कर सकते हैं. इफ़ यू वांट टू नो दैट कि वो कैसे होता है तो वो मैं लास्ट में लिंक उसको प्रोवाइड कर दूँगी अपने वीडियो में. सो या विदाउट वेस्टिंग एनी मोर टाइम, लेट्स गेट इनटू द वीडियो. So guys, but all we need to crimp our hair is that firstly comb जो सबके पास होती है, and these kinds of ये जो ब्लैक कलर के छोटे छोटे से होते हैं ये रबड़, वो आपको हर कहीं मिल जाएंगे, और बॉल ऑफ वाटर. तो वही चाहिए हमें अपने बाल को क्रिम्स करने के लिए. और विदाउट हीटिंग के वो एक बहुत बेनिफिशियल हो जाता है, क्योंकि कोई भी नहीं चाहता बालों को हर्ट हो. स्पेशली गर्ल्स का तो प्रायोरिटीज हेयर ही होती जाता है, तो हेयर ब्यूटीफुल होनी चाहिए. तो जब भी हम कुछ करते हैं, लाइक इवन स्ट्रेटनिंग करते हैं अपने हेयर में, या कर्ल्स करते हैं, कुछ भी करते हैं, सो हीट के वजह से वो होते ही हैं डैमेज, वो सबको पता है. तो वही हम थोड़ा रिकवर करने के लिए मैं आपको बताने वाली हूँ कि कैसे विदाउट आप हीट के अपने बाल क्रिम्स कर सकते हैं. और अगर आपको ऑलरेडी पता आपको कहीं जाना है और आप नहीं चाहते कुछ हीट वगैरह हो, सो देन यू कैन यूज़ दिस आइडिया. एंड अगर आपको अर्जेंट में तब तो आपको मशीन यूज़ करनी पड़ेगी, सो उसका कोई वो नहीं है. सो जल्दी से मैं आपको बताती हूँ कि हमको वीडियो में क्या क्या चाहिए. ऑलरेडी बता चुकी हूँ, और हमें कैसे करना है वो. सो फर्स्टली मैं अपने बाल ओपन कर देती हूँ. आपको कॉम्ब करना है अपने हेयर को प्रॉपरली. सो आई हैव ऑलरेडी कॉम्ब्ड माई हेयर बट आई डू इट अगेन. सो कॉम्ब कर लो. देन व्हाट वी हैव टू डू इज़, जो भी हमारे लाइक छोटे छोटे हम ऐसे लेते हैं, इवन आई एम नॉट अ प्रोफेशनल, आई ऑल्सो डू इट फॉर द फर्स्ट टाइम, क्योंकि ये भी मैंने किसी की आई थिंक आशिमा सक्सेना की वीडियो में से ये आइडिया मुझे आ रखा है कि आई थिंक आई ऑल्सो शुड डू दिस काइंड ऑफ वीडियो. सो इट विल हेल्प टू ऑल द गर्ल्स. सो आपको पहले यहीं पे जो गुद कहते हैं या चुट्टियाँ बनानी होती है वो आपको बनानी है. सो आपको उससे पहले थोड़ा सा जो भी ये वाटर है इसको डिप करके अपने वैसे आई जस्ट गॉट अ शावर बट बाल सूख चुके हैं ऑलरेडी. सो आई डोंट नो, आई थिंक मैं ज़्यादा नहीं, इसको थोड़ा कम कर देता हूँ. सो पहले आपको ये बनाना है, और उनके लिए काफ़ी अगर जिनकी हैवी है, काफ़ी लाइक मेरे है, काफ़ी लाइट भी नहीं है, ज़्यादा हैवी भी नहीं है, मीडियम है. सो इट काइंड प्लस पॉइंट फॉर मी कि मुझे ज़्यादा कुछ वो नहीं करना पड़ेगा. अदरवाइज जिनकी काफ़ी ज़्यादा हैवी हेयर से, सो उनको आई थिंक थोड़ा टाइम लग सकता है ये जो प्रोसीजर है उसको करने में. सो या तो मेरे तो ज़्यादा वो नहीं है, आई थिंक आई हैव अ लाइट हेयर. सो मैं फटाफट, बट ये भी आपको एक पॉइंट नोटिस करना है कि आपको ज़्यादा लूज़ नहीं रखने हैं, इट वुड बी टाइट. तो टाइट होना चाहिए, तो मैं टाइट ही कर रही हूँ. और जैसे ऑल्सो मैं फर्स्ट टाइम, मैं बहुत टाइम से सोच रही थी ये वीडियो करने की, बट हो नहीं पाया कुछ दिनों से. सो या इसकी आप बना लीजिए गुड टाइट की. एंड या इफ़ यू डोंट फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम, सो डू फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम. प्रमोशन करना ज़रूरी होता है, कोई और नहीं करेगा. सो या डू फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम फॉर लेटेस्ट अपडेट. जो भी यूट्यूब के अपडेट्स होती हैं पहले मैं वहाँ पे मेंशन कर देती हूँ. सो इफ़ यू डोंट फॉलो मी देयर, प्लीज़ गो एंड फॉलो मी. और जो भी अपडेट रहेगा रिगार्डिंग जो रिलेटेड टू यूट्यूब वो आपको पहले वहाँ पे पता चल जाता है. सो या
इफ़ यू वॉन्ट यू कैन। आई डोंट नो, सोचो मेरे ही मुझे बालों में मतलब लग रहा है टाइम, और जिनके हैवी हेयर्स होंगे आई डोंट नो। So but I'm very excited to see the result really. And if you guys don't know, I'm shooting in the night. अभी I think 11:05 हो चुके हैं ऑलरेडी। एज यू गाइस ऑलरेडी नो, मैं अपने फ़ोन से शूट करती हूँ। अगर आपने मेरी प्रीवियस वाली वीडियो नहीं देख रखी है, इसमें मैंने सब कुछ बता रखा है रिलेटेड टू किससे शूट होता है और क्या है वो एडिटिंग ऐप। सो या यू कैन वॉच दैट वीडियो ऑल्सो, I will put in the end. So yeah, वैसे एंड तक मतलब यू कैन ड्रॉप दिस, छोड़ सकते हैं, बट आई डोंट प्रिफर, मैं पूरा एंड तक ही करूँगी टू सी पूरा अच्छे से रिजल्ट आना चाहिए उसका। सो इट विल श्योरली टेक द टाइम, बट इफ़ यू सी द रिजल्ट इट वर्थ इट। सो या मैं इसको आई एम स्टिल डूइंग इट। मैं इतना छोड़ ही रही हूँ क्योंकि इसके बाद तो थोड़ा मतलब आ भी नहीं रहा हाथ में बाल, तो इतना मैंने छोड़ दिया है। और इसको जो रबड़ है उससे बांध दूँ। यार इट्स डन, oh my God। सो अगर आपको ये शो हो रहा है मैंने कितनी टाइट की कर रखा है, कुछ गैप नहीं इसके बीच में, तो आपको भी एज इट इज़ करना है फॉर द रिज़ल्ट। बहुत गर्मी है गाइस। सो या मेरी एक लेयर हो चुकी है और आपको सेम वैसे ही प्रोसीजर करना है, सेम आपका वैसे ही प्रोसीजर है पूरा, मतलब आपको हेयर में जितने हो सके आप पतले पतले अपने कितने हेयर्स लीजिए और इसको बनाते जाइए। सो या मैं पूरे हेयर में करती हूँ, सो आप टाइम लेट्स एंजॉय करें।
इतने डन ऑलरेडी हो चुके हैं, इतने मैंने कर लिए हैं। और थोड़े से मेरे पीछे के भी स्टिल रह रहे हैं, और क्योंकि ऑलरेडी 12-15 हो चुके हैं। आई एम लुकिंग सो वियर्ड राइट नाउ, बट जो आउटकम आने वाला वो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा, वो काफ़ी अच्छा होगा। सो या 12-15 ऑलरेडी हो चुके हैं। मैं ऊपर जाके जो अभी मेरे पीछे के रह रहे वो मैं डी से कंप्लीट करवाऊँगी, और उसके बाद पूरी रात भर इसको रखने हैं, इनको ऐसे ही रखने हैं, और या मॉर्निंग में इसका रिज़ल्ट देखेंगे। सो या वेरी एक्साइटेड टू सी द रिज़ल्ट। सो या अब मैं जाती हूँ और ये हाफ पहले डी से करवाती हूँ, फिर आपको मॉर्निंग में मिलते हैं। हाय। So guys, very good morning and it's time to open the, इनको ओपन करने की बारी आ चुकी है एंड फाइनली। और रात को मुझे जब मैं ऊपर जा रही थी आई थॉट कोई मुझे देख के डर ना जाए, सो या सब इनको ओपन करते एंड या आर यू एक्साइटेड टू सी द रिजल्ट? बिकॉज आई एम वेरी एक्साइटेड। सो या लेट्स ओपन दिस। So guys, finally this is the look. You can see, मतलब प्रॉपर तरीके से मेरे हेयर क्रिम्स हो चुके हैं, प्रॉपर क्रिम्स हो के मेरे हेयर एंड आई रियली लव्ड इट। स्टार्टिंग में मुझे बहुत वियर्ड लग रही थी, मैंने ऐसे कभी ट्राई नहीं करा ऐसा हेयर स्टाइल। सो दिस इज़ वेरी न्यू टू मी बट आई रियली लाइक इट एंड या बहुत अच्छा लगा मुझे ये हेयर स्टाइल। एंड आपको कुछ भी क्वेरी से रिलेटेड यू कैन ऑल्सो ट्राई दिस। आई थिंक आपको एक बार तो ट्राई करना ही चाहिए। इफ़ यू हैव द क्रीम मशीन ऑल्सो यू कैन ट्राई दिस वन एंड यू विल शॉक टू सी द रिजल्ट। सी दिस सो ब्यूटिफुल, आई रियली लव्ड इट। सो या बस आपको यही करना है जो भी मैंने आपको, अगर आपने वीडियो स्किप नहीं कर रखी तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। इफ़ यू हैव ऑलरेडी स्किप द वीडियो तब आपको बहुत कन्फ्यूजन होगी, तो आप प्रॉपर वीडियो देखिए देन यहाँ पे आइए एंड जो चीज़ें चाहिए थी मैंने ऑलरेडी बता दी थी। और आपके ऐसे हेयर कैसे सकते हैं विदाउट हीटिंग आइज़, सो आप वो चेक कर सकते हैं मेरी वीडियो से, और किसी और को भी करना है सो गो एंड शेयर विद योर फ्रेंड्स ऑल्सो। एंड अगर आपको इसी टाइप की कुछ हेयर रिलेटेड वीडियो चाहिए तो डू लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन, और मैं वहाँ पे कमेंट्स चेक करूँगी। So guys, I hope you enjoyed this one, and if you do, you know what you have to do. Do like, comment, share, and don't forget to subscribe to my channel for more such videos. I see you guys in my next YouTube video. Till then, bye. और मैंने जहाँ तक मतलब यहाँ तक मैंने छोड़ रखे थे तो वो तो सिंपली वैसे ही है नॉर्मल, बट जो यहाँ के और बट जो यहाँ के हेयर है आप देख सकते हो, कैन सी प्रॉपर। आई थिंक ये मुझे आज वीडियो बनाने देगा। सो या आप देख